ए यू कौन खांसी है रे तोर है कि हिया जुटका ताले हुआ गायब होई गए रे। जब तक कस्टमर नहीं आवत है ना अच्छा तब तक तू हुआ बनाई दियो ठीक है और हम बनाई दी तुम्हार। समझ गया ठीक ठीक हाँ। खराब ना करे वहाँ। अरे खराब कैसे हो यार। अब रह दो अब दो एक दूसरे को बनाओ बंद करो कस्टमर आए तुम जादू उनके वाला काटो। आओ भैया आओ बैठो। अरे बैठो यार कहाँ सेट करावे के फ्यूचर। अरे यार कहा मतलब है यार कहाँ बनवाई हो। प्रधान कॉलोनी धीन है घर बनवा बैठा है। अरे यार तो हिया का रोमा लोचे आए हो तुम है हिया रोमा लोचे आए हो यार दुकान पर यहाँ पर। अरे दाढ़ी बनाओ यार। अरे तो इनमें कहो दाढ़ी बनाने की है बात तो सही है। का बनवाई हो फ्यूचर सेट है फर्जी वाली बात तुम बतावत हो। ऐसे ऐसे कस्टमर अगर आए जाए 10 ठौरे तो हम कर तो साला वैसे दिन बीत जाई है। अच्छा हमको सिखा रिया है। अभी बदत है भाई अभी बदत है। मैं नहीं बताऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। का लगाई दियो बड़ा महकत है। अरे यार हमारे दुकान की स्पेशलिटी है भैया यू। अच्छा हमको सिखा रिया है। ए यू कौन खांसी है रे तोर है कि हिया जुटका ताले हुआ गायब होई गए रे। बात तो सही है। दौड़ा तो पड़ता है। का करे हम। अरे खांसे ना हो खांसी के चक्कर में कहो हम ये मां को मुड़कला का आई गयो तब तो मैं तुम हमरे तो लेने दे रहे पड़ जाती। अरे आओ आओ यार अब शाम से बैठे रहो यार काट लेते हो यार तुम्हें ना हो 3-4 ठो तो उधरों बैठे हैं अभी तक कोई नहीं रहा तब नहीं आ पाए रहो। भैया न डाहो यार बना लेते हो यार तुम ये से उठ के हुआ से उठ के हुआ ये से उठ के हुआ। अरे यार कौन लोग अरे मिस्टर इंडिया के घड़ी हो क्यों बांध दिया कहा तो तुरंत गायब हो जाते हो यार। बनाओ दाढ़ी बनाओ। अरे यार बना लेते हो भैया यार। अरे खांसी तो आओ तुम का करी खांसी अरे तो खांसी मतलब खांसी आओ कोई दिक्कत नहीं है नहीं तुम गायब हो जाते हिया से उठ के नहीं नचनिया मेरे नाचत हो सिर्फ हिया से हुआ सही है। चलो बनाओ दाढ़ी। अरे यार कंट्रोल। अरे यार हमार सीट है भैया यार तुम क्या करत हो यार साथ से बैठो यार। ए भैया साथ से बैठ जा रे बैठ जा अरे यार ए भैया आराम से बैठ जाओ यार। हाँ भैया आप बनाए तो दाढ़ी। तो साथ से बैठे रहो तो है तनी जल्दी देर बैठे रहो। इसकी गारंटी मैं नहीं दे सकता। शाम से बैठ जा रहे इधर बैठ जा भैया यार तनी बनाई ले दे तुम काहे हमका डाहे है ना बनवावे को सीधे चीज चले जाओ। भैया दाढ़ी बनाओ। बनावे के दाढ़ी अरे तो दाढ़ी बनाओ साल से बैठ गया तनी खांसी अगर ना खसी हो तो हम महीने चाहिए हो तनी देर ना खासो न खसबाए यही मैं कहूँ लगाई तो कहूँ बिलेट सिलेट भाई इधर उधर कहूँ लाग जाए और बच्ची हो तुरंत कंप्लेन करवा दो हमका तो लगवा दो बता दे भैया। न खसबाए दाढ़ी बना दो भैया जल्दी देर होता है। तुम न बनाइयो हम बनाए लिए थे तुम तो इधर उधर भागत हो। अरे खराब है भागत हो तो भागत है हम नहीं भागे थे तो भगावत है हम भागी थे। नीचे वाला बनाए दो अब हम चले जल्दी दाढ़ी ना जल्दी बनाए दो भैया। खांसा ना देव तुमका खांसे ना तुम्हारा बनी दाढ़ी तो बन के रही है। जा बन गई तोर दाढ़ी। बन गए हरामियों से हरामी बना करी हो तुम्हें। बन गए भैया बन गए खोल दो भैया। इधर आओ। अरे डाह ली हो दोबारा हमरे दुकान पर अगर दिखाई पड़ गयो तो ठीक ना हुई पहले बताए दी थे। हाँ पैसा लाओ पैसा कई रुपया भाई 40 आइए देखते हैं बैरचंद मजा आएगा।
ले गायब गबक। अरे यार कहाँ गवा रे, दोबारा अगर आएंगे तो ठीक ना हो। हाँ आ जाओ साले आ जाओ। हाँ हम यहाँ बैठे हैं ना, आ जाओ तुम जो रहे हो तो मैं निपट लो। अजय तुम मुझे इसी माधव मिला तो जाके गिरियो हम तो ही कहूँ, अभी तुम जान तो ना आए हो हमका। ए भैया, हाँ ए भैया, चलो ए बार काट पे। तो ये आराम से बोल लियो यार। हाँ हाँ बार कटवाई तो जो जो समझ में आवे तो कर लो, ठीक है। वो हम लेकर अबे कहाँ बे नत्ती काहे का साथ है। अरे यार नट्टी का तो बांधा तो बाबा के लिए बाहर तुम्हारे इतना भर जाइए यार। हेलो अरे वो सारे बीच खोपड़ा है सारे। ए भैया ए, हाँ सुन बे डराइट ना तो का बे जहाँ बात तो जहाँ सही मर्जी हो कहाँ मिल दौड़ना तो पड़ता है। डराइट ना तो का टूटिया साले नहीं जाओ हमसे वहाँ निपट गया। जा बतवा पहले बतवाए बाहर कटाओ जाए क्या, जाओ। मूड खराब है शीशे लड़ा मारो बाबू। अरे तो बढ़िया कटवा लो यार, तुम बत कही कटो, फोन में हो को बत कही हमको बताओ तो। हाँ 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 चलो काटो। अरे वो अरे यार झगड़ा होगा यार, तुम संगत में आया तुम काटो। हाँ तो हम कही थे हम तुम काहे गए हमारी जमीन में है, काहे तुम अपन टराली निकाल ली हो। हमसे पूछे चाहिए ना तुमका हमसे पूछे चाहिए ट्राली निकाले। मतलब तुम दबंगाई करियो बगैर पूछे चढ़ा दी हो। अरे यार हम जौन लात मारी अब फिर अब तुमका एक किनारे देखे रहे इधर, तुम अभी जानते ना ही हो। हाँ हाँ अरे कुछ खरीद ना है फुहारा इमारत है, कुछ खरीद ना है। तो मेरी ऐसी करो। चलो ठीक है कह लियो, कोई बात नहीं, अपने मन के कह लियो। हमारो जब टाइम मिली हमहू कह लेबे, हम ट्रक चढ़ा देबे, तुम आजू चढ़ा दियो तो हम ट्रक चढ़ा लेबे। हमका आदे यार तुम का कहले है बे हमार, हाँ का कहले बता। हाँ तो हमारा जब टाइम आई ना तो ट्रक चढ़ेबे ट्रक। तुम अभी हमका जान तो हो नहीं, हमरे बारे में जाके पूछ लियो। हाँ चौराहा जो मछली दुकान लागा था हमें लगवाई था। हाँ हाँ गाड़ी तुम अगर गाड़ी हमका दिहोगे तो तुम ये ऐसी तैसी हमको गाड़ी देख जानी थे, हम हर मेर के दौड़े जानी थे। हाँ हाँ चलो हाँ तो ठीक है, सुनो पहले हमारा बात सुनो, पहले प्यार से सुन लो भैया। अगर जो लफड़े अगर करे तो लफड़े कह लियो। हाँ हर मेल के हम तैयार है, हर मेल के जहाज में तैयार कर लो। हाँ तुम्हारे यहाँ लाठी है तो का हमारे यहाँ लाठी ना है का? हाँ हमारे यहाँ लाठी ना है। हाँ तुम कैसे कह दी हो कि लाठी ना है हो, कैसे कह दी हो? लाठी सुनो जय भाई है तय लाठी है समझ लो। हाँ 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 तुम निपट जाओ। आओ सुनो एक काम करो ना तो तुम चले आओ यहाँ। हाँ इधर यहाँ बैठे ना लिखे बैठे ना वो आ जाओ। हाँ तुम हाँ यार मैं हाँ निपट कर दिया निपट। ए भैया जल्दी निपट बोले निपट जल्दी आके। अरे यार इधर कटवा लो यार। ए भैया ए कहाँ है? अरे दरिया बनवा लो यार, काहे हमका इधर तो उधर बहावत उधर तो उधर बहावत यार। अरे भैया झगड़ा होगा साला मान तो ना साला जमीन मामले ट्राली निकाल ली और कहा रहा है कि धस जे जमीन डालो ना माने नहीं। कम से कम दाढ़ी तो बनवा लो यार। कहा हम मना रोके तो क्या काम है बना कर दाढ़ी तो क्या रोके हैं? अरे तू वहां तो बताई था यार, बैठो इधर। दाढ़ी न बनेगी तो फिर समझ लियो फिर पूरा गुस्सा उनके तुम्हारे ऊपर उतारा कुछ अत्ता जाने रहे हो। लकड़ बग्घा साले उका कहाँ है? हम कहते कुछ ना है बिलाएगा कुछ ना है धसगा, हमसे उससे मतलब ना है। निकारियो का है काहे निकारियो बताओ काहे निकारियो? आ पहले तो आबे निपट ली तो से तो हमका कमजोर समझे का? तो हाँ
तुम कहा चले गए रहा उधर तक यार, तुम दाढ़ी सेट करो, तुम तो बिल्कुल और मूड खराब के फोनवा काट दी, लगा था पूरा गुस्सा तुमने ऊपर उतार दी, हम फोन काट के बनाई थे। हाँ हाँ कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। अरे हाँ अब आ गयो लाइन पर, देखो अब आ के लाइन पर आ गयो, हम कही तो रहा कि तुम लाइन पर रही हो भैया। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। लाइन पर रही हो, न तो जौन हम आदमिया ने पकड़ मिरोड़ दिया बे, इसे पकड़ के वैसे तुम्हारा जौन हालत हुई है कि तुम अभी हमका जानत ना आयो, अभी हमका जानत ना आयो बे। हाँ तुम, अबे यार तुम दाढ़ी सेट करो यार, तुम तो बिल्कुल है, तुम अभी हमका जानत ना आयो अभी। हाँ बता बे, बता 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 कि धरी एक किल्ला बे, बता। चलो पहले प्यार से बात करते एक चक्कर, उसके बाद में साला गरियावत है, गरियावत है साला हमका, हैं गरियई है। अरे तुम्हार हम धरता खाए हैं, तुम्हार धरता खाए हैं बे, कोई कर्जा खाए हैं कि धरता हम तो, हम जो इनका कहा करते बे, कसत कहा है। अरे खोल नहीं था भैया यार, कब लो भैया तुम यार, बन का भैया तुम्हारे समझ लो, फिर पैसा दे दे, तू पैसा जाओ। साले तुमका अब्बे मारत साले में, रुके रहो, बंदूक निकाली, रुके रहो ए भैया, अरे यार, लाइन बोल जाओ, अरे तुम जाओ भैया, तुम जाओ, जाओ भैया, यार दोबारा ना आयो, साले को पता नहीं कि कहीं मुंह देख के आज उठे रात जाओ ना, बस सौर साल को लोग खाता थे, को लोग पाता थे, को लोग चीखते थे, को लोग साला गुस्सा ही लावत है। बंद कर दुकान, ए लोग बंद कर दुकान, आज ना हो सब शटर हो।